ये देखिए मेरे पास आईफोन 6 प्लस है, इसमें वाईफाई इसी का इशू आ रहा है। तो कस्टमर का कहना है कि इसमें वाईफाई ऑन नहीं हो रहा है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाऊंगा। आपने देखना है सबसे पहले हम इसकी वाईफाई ऑन होता है यानी इसको चेक कर लेंगे सेटिंग से। तो ये सेटिंग, उसके बाद हम चले जाते हैं जी वाईफाई पे। ये देखिए अभी वाईफाई यहाँ पे मैं ज़रा जूम करके दिखाइएगा। ये देखिए हम इसको कोशिश कर लेते हैं इस पर। ये देखिए वाईफाई इसका ऑन नहीं हो रहा, स्टक हुआ है। तो ये वाईफाई इसका, ये दिख रहा है आपको कोने में, वाईफाई इसका काम नहीं कर रहा। तो आइए इसको हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम इसकी मदरबोर्ड को जो है वो डिसेंबल कर लेते हैं, उसके बाद देखेंगे इसमें क्या इशू आ रहा है। हाँ जी, ये देखिए मैंने इसका मदरबोर्ड को डिसेंबल किया हुआ है। इसमें चेक कर लेते हैं यार, इसका तो बुरा हाल हुआ हुआ अंदर। ये देखिए पहले इस पे काफ़ी सारा काम हुआ हुआ है। टच सेक्शन पे भी इसके ऊपर जो आईसी सील्स लगी होती है, सील्स भी उतरी हुई है। इसका जो है ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये जो है इसका ये इसका वाईफाई आईसी है। तो इसके साथ तो किसी ने पहले खैर छेड़ा नहीं है। तो हम इसको पहले थोड़ा साफ कर देते हैं, उसके बाद देखेंगे इसमें क्या रोल है। ये देखिए ये इसका वाईफाई आईसी है। आपने इसको रिप्लेस नहीं करना। किसी भी इस तरह का कोई भी इशू आए तो आपने सबसे पहले वाईफाई आईसी को आपने इसको रीबाल करना है, इसको रीहार्ट करना आपने। क्योंकि 90% फ़ोन्स में ये प्रॉब्लम जो है वो रीहार्ट वाईफाई आईसी या किसी भी आईसी को ये प्रॉब्लम आता है। तो आपने वाईफाई आईसी को रीहार्ट करने से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। इसलिए आपने इस आईसी को रिप्लेस नहीं करना और ना ही छेड़ना इसके साथ। तो सबसे पहले हम इस वाईफाई आईसी को रीहार्ट करते हैं, उसके बाद देखेंगे अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो इससे हमारा प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। नहीं तो फिर हम इसकी वाईफाई आईसी को रिप्लेस कर देते हैं। तो आइए हम सबसे पहले इसको रीहार्ट कर देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। इसको हम रीहार्ट कर रहे हैं, वाईफाई आईसी को मैं रीहार्ट कर रहा हूँ। देख रहे हैं आप, इसको हल्की सी पेस्ट लगाने के बाद इसको रीहार्ट कर देते हैं। ये रिहार्ट हो गया, इतना काफ़ी है। या प्री हार्ट हो गया, हम इसको असम्बल कर देते हैं। उसके बाद चेक करते हैं कि ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व होता है या नहीं। ये देखिए ये फ़ोन असम्बल अब हो गया है। तो इसको चेक कर लेते हैं। इसको इसकी स्क्रीन को मैं कनेक्ट कर देता हूँ। इसकी आपने ये इसकी आपने कनेक्टर्स को सही से प्रॉपरली कनेक्ट करना है ताकि कोई इशू ना हो। ये इसका टच आईडी कनेक्टेड है, कनेक्ट हो जाना यार। ये सारे कनेक्ट हो गए जी, ठीक है। अब इसको ऑन कर देते हैं। फ़ोन ऑन हो गया। अब चेक कर लेते हैं कि ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं।
ये देखिए जी, जो वाईफाई प्रॉब्लम था आईफोन 6 प्लस में, अब ये सॉल्व हो चुका है। ये वाईफाई यहाँ से इसका ऑन हो गया। अब इसको ये देखिए, हम इसको सेटिंग से चेक कर लेते हैं। ये वाईफाई, ये देखिए आप, इसका वाईफाई जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। पहले इसका वाईफाई ऑन नहीं हो रहा था, तो अब ये हो गया। और ये वाईफाई जितने करीब के जितने भी सारे वाईफाई है वो सारे इस पे कनेक्ट हो चुके, अब आ चुके हैं। ये आप देख रहे हैं कि इस पे वाईफाई जो था वो अब ऑन हो गया है। तो ये प्रॉब्लम अब जो आईफोन 6 प्लस में था वो आईसी को रीहार्ड करने से ये प्रॉब्लम अब सॉल्व हो चुका है। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आपने कुमेल सेलुलर सॉल्यूशंस को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है और शेयर करना है। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग।